हेलो प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे कुछ कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स नेम। तो चलो शुरू करते हैं। ये है खुदाई मशीन, इसको इंग्लिश में कहते हैं एक्सकैवेटर। एक्सकैवेटर मतलब खुदाई मशीन। प्यारे बच्चों, ये है डंप ट्रक, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं डंप ट्रक। डंप ट्रक मतलब डंप ट्रक। प्यारे बच्चों, ये है बुलडोजर, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं बुलडोजर। बुलडोजर मतलब बुलडोजर। प्यारे बच्चों, ये है सड़क रोलर, इसको इंग्लिश में कहते हैं रोड रोलर। रोड रोलर मतलब सड़क रोलर। प्यारे बच्चों, ये है खनन ट्रक, इसको इंग्लिश में कहते हैं माइनिंग ट्रक। माइनिंग ट्रक मतलब खनन ट्रक। प्यारे बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर ट्रक, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं कंक्रीट मिक्सर ट्रक। कंक्रीट मिक्सर ट्रक मतलब कंक्रीट मिक्सर ट्रक। प्यारे बच्चों, ये है ट्रैक्टर, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं ट्रैक्टर। ट्रैक्टर मतलब ट्रैक्टर। प्यारे बच्चों, ये है डामर बिछाने की मशीन, इसको इंग्लिश में कहते हैं एसफॉल्ट पेवर। एसफॉल्ट पेवर मतलब डामर बिछाने की मशीन। प्यारे बच्चों, ये है डामर मिक्सर, इसको इंग्लिश में कहते हैं एसफॉल्ट मिक्सर। एसफॉल्ट मिक्सर मतलब डामर मिक्सर। प्यारे बच्चों, ये है क्रेन, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं क्रेन। क्रेन क्रेन मतलब क्रेन। प्यारे बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट मतलब फोर्कलिफ्ट। प्यारे बच्चों, इसको कहते हैं ईंधन टैंकर, इसको इंग्लिश में कहते हैं फ्यूल ट्रक। फ्यूल ट्रक मतलब ईंधन टैंकर। बच्चों, ये है मोटर ग्रेडर, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं मोटर ग्रेडर। मोटर ग्रेडर मतलब मोटर ग्रेडर। प्यारे बच्चों, ये है ड्रिल ट्रक, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं ड्रिल ट्रक। ड्रिल ट्रक मतलब ड्रिल ट्रक। प्यारे बच्चों, ये है पैलेट जैक, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं पैलेट जैक। पैलेट जैक मतलब पैलेट जैक। बच्चों, ये है हार्वेस्टर, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं हार्वेस्टर। हार्वेस्टर मतलब हार्वेस्टर। बच्चों, ये है बकेट ट्रक, इसको इंग्लिश में भी कहते हैं बकेट ट्रक। बकेट ट्रक मतलब बकेट ट्रक। प्यारे बच्चों, ये है बैकहो मशीन, इसको इंग्लिश में कहते हैं बैकहो। बैकहो मतलब बैकहो मशीन। प्यारे बच्चों, ये है कैंची लिफ्ट, इसको इंग्लिश में कहते हैं सीजर लिफ्ट। सीजर लिफ्ट मतलब कैंची जैसी लिफ्ट। प्यारे बच्चों, ये है विध्वंसी क्रेन, इसको इंग्लिश में कहते हैं डेमोलिशन क्रेन। डेमोलिशन क्रेन मतलब विध्वंसी क्रेन। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय।